रेडॉन कंप्यूटर्स, रेडॉन वेब टीवी की तरफ से आपको एफएनडी के साउंड सिस्टम का साउंड टेस्ट आपको दे रहे हैं। A111x 2.1 सीरीज़ में एंट्री लेवल का साउंड सिस्टम है और 35 वॉट्स में है ये। इसका साउंड टेस्ट आप कीजिए। वीडियो देखने का बहुत बहुत शुक्रिया। चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि मज़ीद साउंड टेस्ट की वीडियोज़ आपको मिलती रहें। शुक्रिया, अल्लाह हाफ़िज़।